तो गाइस कल जो हमने अपने ट्रैक्टर को खुलवाया था, क्या वो आज ठीक हो गया? और होया तो कितना खर्चा आया? तो आज सुबह सुबह मैं निकल जाता हूँ अपने भाई लोगों के साथ रामतला की ओर, क्योंकि आज हमें जाना है वहाँ पे अपना ट्रैक्टर लेने। देन आधे घंटे का पूरा सफर करने के बाद में हम लोग पहुंच जाते हैं फाइनली अपने ट्रैक्टर के पास। देन मैं ट्रैक्टर को करने लग जाता हूँ चेक, क्योंकि हमने डलाए थे इसमें ब्रेक लेदर एंड प्लेट है। और ब्रेक को चेक करके टायर के बोल्ट कस के और इसमें ऑयल डाल के मैं निकल जाता हूँ फाइनली अपने गाँव की ओर। देन हमारे गाँव के प्यारे प्यारे रास्तों को एंजॉय करते हुए मैं पहुंच जाता हूँ फाइनली अपने गाँव। देन मैं आ जाता हूँ फाइनली अपने घर पे। देन ब्रेक आने के कारण थोड़ी सी हवाबाजी करके ट्रैक्टर को कर देता हूँ पार्क। देन आज के व्लॉग में सिर्फ इतना ही।